अगर आपके घुटने में मोड़ते समय दर्द भी होता है और कट-कट की आवाज़ भी आती है, इससे आपको राहत मिले इसके लिए मैं आज आपको एक एक्यूप्रेशर पॉइंट दे रही हूँ। वो एक्यूप्रेशर पॉइंट आपको मिलेगा हथेली के बैक साइड से मिडल फिंगर पे। ST45 पॉइंट है ये। इसके ऊपर आपको इलाज करना होगा। इसके लिए आप एक ऐसा टेप लेंगे और टेप के ऊपर लगाएंगे येलो वाला पार्ट। टेप के ऊपर लगाएंगे येलो वाला पार्ट और ये वाइट वाला पार्ट हमारे स्किन के ऊपर जाएगा और इस टेप को आप ऐसे चिपका देंगे। 8-10 घंटे के लिए आप इसका डेली ट्रीटमेंट कीजिएगा, आपको बहुत आराम मिलेगा। और अगर आगे के लिए किसी को भी कोई ऐसी प्रॉब्लम है तो ये वीडियो उनको भी भेजिए और कमेंट भी कीजिए। अगर आपको और कोई समस्या है तो उसके लिए मैं वीडियो ज़रूर बना के दूंगी आपको। थैंक यू वेरी मच।